Assalamu alaikum guys, how are you? I hope you all are good, and we have done 10 exercises, and now I'm going to move your exercise number 11. Guys, हम डाउन रो में 4 कीवर्ड्स लेफ्ट हैंड के और 4 कीवर्ड्स राइट हैंड के हम सीख चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसके बाद हम जो डाउन रो में हमारे रह जाएंगे 2 कीवर्ड्स रह जाएंगे बी एंड वी, वो हम आज की एक्सरसाइज में डिस्कस करेंगे, आज की क्लास में डिस्कस करेंगे वो हम। और ये सब होने के बाद गाइज हमारा अल्हम्दुलिल्लाह ए से जेड तक अल्फ़ाबेट और सेमी कॉलम और फुल स्टॉप और कॉमा ये हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। इसके बाद रह जाएगा हमारा शिफ्ट की का, वो जब आप ये एक्सरसाइज कर लेंगे, इनकी जो मैं आपको एक्सरसाइज इसके अलावा दूंगा 11 में, तो आपका बी एंड वी का होगा शुमार, और उसको मैं ऐड करूँगा। एंड देन उसके बाद 12 है, 13 है, 14 है, 15 है, ये आपकी होंगी प्रैक्टिस एक्सरसाइजेस। मैं आपको एक स्क्रीनशॉट आपसे शेयर करूँगा, आपने देख के अपने पास लिख लेना है, और फिर उसके बाद आपने वहाँ से देखकर अपनी प्रैक्टिस करनी है। गाइज अगेन मैं आपसे ये कहूँगा कि आप जंप नहीं कीजिएगा, अपनी किसी भी एक्सरसाइज को आप टाइम दीजिएगा, जितना टाइम मैंने आपसे पहले कहा हुआ है, एटलीस्ट 3 डेज़ फॉर वन एक्सरसाइज। ओके, देन आप इंशाल्लाह बस हम बिल्कुल ही नज़दीक आ गए हैं। और इसके बाद आपका शिफ्ट की है, शिफ्ट की के बाद आपकी जो टाइपिंग है वो अल्हम्दुलिल्लाह से पूरी हो जाएगी। फिर उसके बाद है अल्फ़ाबेट, नंबरिंग है, नंबरिंग 0 to 1 तक है। 0 to 1 तक जब आपकी नंबरिंग भी हो जाएगी, फिर आप एक टाइपिस्ट बन जाएंगे। और नंबरिंग का अगर आप देखें, प्रैक्टिस करें या ना करें, वो जब आपको पता चल जाए, आपको अब तो इतना पता चल चुका है अल्हम्दुलिल्लाह के ऊपर 3 है, क्यू के ऊपर 1 है। देन गाइज जब आप इतना आगे कर लेंगे तो फिर आपको आइडिया हो ही जाएगा। और इंशाल्लाह मुझे नहीं लगता कि मुझे उसकी क्लासेस आपके लिए डिस्कस करनी पड़ेंगी, आपको मुझे उसको बताना पड़ेगा। अगर आप को फिर भी नीड होगी तो आप कमेंट के ज़रिए मुझसे पूछ लीजिएगा, मैं आपसे इंशाल्लाह उसकी वीडियो भी शेयर कर दूंगा। मगर अभी तक तो जहाँ तक मुझे लगता है वहाँ तक के आपको इंशाल्लाह नीड नहीं पड़ेगी वीडियो की। अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी शिफ्ट की तक, और देन आप उसके बाद आएंगे नंबरिंग पर, तो शिफ्ट की के बाद इंशाल्लाह आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी नंबरिंग की। आप नंबरिंग की प्रैक्टिस अगर ख़ुद करें, अपनी तरफ से एक्सरसाइजेस बनाएं उसकी, और जो भी होगा वो आप कर लीजिएगा। अगर आपको नीड पड़े तो मैं हाज़िर हूँ। एंड देन आज की एक्सरसाइज मैं आपको दूंगा, और फिर उसके बाद 12, 13, 14 एंड 15 मैं आपको ये राइट करके स्क्रीनशॉट आपसे शेयर करूंगा। आपने उसको देख के अपने पास लिख लेना है। आपने ऐसा नहीं करना कि आप अपनी सारी एक्सरसाइजेज एक साथ लिख लें। अगर आप लिखना चाहें तो लिख लें, मगर आप जो प्रैक्टिस करेंगे वो डे बाय डे 1 एक्सरसाइज की करेंगे। जिस दिन आपकी एक एक्सरसाइज होगी, 3 दिन में एक एक्सरसाइज आपकी मुकम्मल हो जाएगी, देन आप अपनी शिफ्ट करेंगे एक्सरसाइज। उससे पहले आप अपनी एक्सरसाइज शिफ्ट नहीं करेंगे। सो लेट्स मूव गाइज, हम कीबोर्ड की तरफ चलते हैं। मैं आपको कीबोर्ड पे दिखाता हूँ, समझाता हूँ कि आपने किस कीवर्ड को किस तरह यूज़ करना है, कौन से फिंगर से होगा। बेसिकली अगर मैं आपको ये नहीं भी बताऊँ तो आपको जिस तरह आपने जी एंड एच की फिंगर आपने ये मूव की थी, अभी भी आपकी ये 2 ही फिंगर्स मूव होंगी, जो बी पर आएगी एंड देन यहाँ से वी पर आएगी। राइट वाली वी पर, लेफ़्ट वाली बी पर। एक्सरसाइजेज मैं आपसे शेयर कर दूंगा, और अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू गाइस। अल्हम्दुलिल्लाह गाइस, हमने अपनी एक्सरसाइज नंबर 10 कंप्लीट कर ली है। अब हम एक्सरसाइज नंबर 11 की तरफ मूव कर रहे हैं, और जिसमें हमने फिंगर्स अपनी वहीं पर रखने हैं जहां पर हम रखते थे ASDF सेमी कॉलम LKJ।
जो चीज़ हमें टाइप करनी होगी हम वो अपनी फिंगर मूव करेंगे, जिस तरह G F V F C F H J B J N J B। अब जिस तरह हमने अपनी T और Y के लिए, G और H के लिए सिर्फ हमने अपनी ये फिंगर्स मूव की थी, इसी तरह V एंड B के लिए भी हम अपनी ये दो फिंगर ही मूव करेंगे और कोई भी फिंगर हम मूव नहीं करेंगे। हमने अभी B टाइप कर लिया, हम वापस J पर आ जाएंगे। हमने V टाइप कर लिया, हम वापस F पर आ जाएंगे। अपनी फिंगर्स वहीं रख दी, वहाँ पर हमने अपनी रख के छोड़नी नहीं है। अगर V हमने टाइप कर लिया तो V टाइप करने के फ़ौरन ही बाद हमने अपनी फिंगर वहाँ से मूव करके F पे वापस रख लेनी है। थैंक यू गाइस।